तो दोस्तों आइए देखते हैं पंजाब के ओबरॉय डेयरी फार्म का एक वीडियो। ये जो फार्म है ये यूट्यूब पे काफ़ी पॉपुलर फार्म है और इनकी काफ़ी सारी वीडियोस आपने यूट्यूब पे देखी होंगी। तो आज की जो लेटेस्ट वीडियो है इसमें हमने कुछ अच्छी हॉलिस्टीन फ्रीशियन गायों को यहाँ पर कवर किया है। इस फार्म की अगर बात करें तो ये जो फार्म है ये ताजपुर रोड लुधियाना पंजाब में है और यहाँ पर जो है ठहरने की भी बहुत अच्छी व्यवस्था इन्होंने अपने ग्राहकों के लिए की हुई है। अगर आप यहाँ से गाय खरीदना चाहते हैं तो यहाँ आप आकर के स्टे कर सकते हैं, गायों की चुवाई देख करके दूध नाप के परचेज कर सकते हैं। जो दर्शक चैनल पर हमारे साथ नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और पास लगा घंटी का बटन ज़रूर दबाएं, तभी नई वीडियोज़ की जानकारी पहुँचेगी आप तक सबसे पहले। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये क्या नाम है जी आपका? मेरा नाम जी धर्मिंदर सिंह है जी, ओबराय डेयरी फार्म से। ओबराय डेयरी फार्म। हाँ जी। इसका कंप्लीट एड्रेस क्या होता है जी? कंप्लीट एड्रेस है जी अपना 43B ताजपुर रोड लुधियाना। अच्छा, खास लुधियाना शहर के अंदर है ये? हाँ जी, खास लुधियाना शहर के अंदर है। रेलवे स्टेशन से 5 किलोमीटर। रेलवे स्टेशन लुधियाना से 5 किलोमीटर पड़ता है ये? हाँ जी, ठीक और है। सिटी के अंदर ही है। सिटी के अंदर है। हाँ जी। तो ये जो आपके पास में गाय खड़ी हैं, हाँ जी, ये कहाँ के लिए खरीदी गई हैं? ये यूपी जा रही है जी। यूपी में कौन सी जगह जानी है? एटा जा रही है जी। एटा। हाँ जी। अच्छा, तो ये जो गाय आपके सामने खड़ी है ये कितनी मिल्किंग कैपेसिटी वाली गाय है? ये अपना 30 प्लस वाली है जी। 30 के ऊपर रहेगी ये? हाँ जी। अच्छा, ये कितनी उम्र की होगी जी? ये दूसरे बेहतर के है जी। दूसरी बार ब्याही है? ब्याने वाली है कि ब्याह की है? नहीं, ब्याही हुई है जी। ये ब्याही हुई है। हाँ जी। अच्छा, इसके पीछे मेल है जी। अभी मेल काफ इसके साथ में है। और इसकी 30 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। हाँ जी, 30 प्लस ही जाएगी। 30 प्लस रहेगी। हाँ जी। और ये जो एक आगे है सेकंड नंबर पे, इसकी क्या डिटेल होगी? ये अभी सर जी अपना समझो 25 महीने की है। अभी 2 दांत बछड़ी है। 2 दांत बछड़ी है हाँ ये? जी। अच्छा, और मैंने ये दांत आपको पकड़ के भी दिखाते हैं, आप देखिए। ये देखो जी। अच्छा, ये 2 दांत है? 2 दांत बछड़ी है। लो, अच्छा। तो ये भी ब्याही हुई है जी। अच्छा, और इसके पीछे फीमेल है। इसके साथ में फीमेल आई है? हाँ जी, फीमेल कप है। अच्छा, तो ये कितने लीटर दूध देने की उम्मीद है? दूध इसका जी अपना पहले बेहतर में 13 से 14 लीटर एक टाइम का। मतलब 25 से 28 किलो के लगभग मतलब ये देने की उम्मीद है? हाँ जी। हाँ जी। 25 के ऊपर रहेगी? हाँ जी सर। और अगले बेहतर बढ़ने वाली चीज़ है, हाइट, बॉडी और स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है इसकी, और ऊपर से एकदम सीधी है। हाँ जी। और ये इधर वाली गाय जी, ये क्या कंडीशन की है? ये सर जी अपना ये भी दूसरे बेहतर में है। 6 दांत है और अभी इसके नीचे 28 लीटर दूध तैयार है। इसके नीचे 28 किलो दूध तैयार है? हाँ जी। और ये कितनी उम्र की? क्या दूसरे? दूसरे ही है। ये भी दूसरे है? 6 दांत ही है जी अभी। अच्छा, अभी 6 दांत है? हाँ जी। अच्छा, इसके वैन वगैरह तो बड़े अच्छे लग रहे हैं। हाँ जी। हाँ जी। ये भी 30 प्लस ही जाएगी जी कैपेसिटी। ये भी 30 के ऊपर रहने की उम्मीद हाँ जी। है। और ये जो जेट ब्लैक दिख रही है जी, ये क्या? ये शाहीवाल क्रॉस में है जी। अच्छा, साहिवाल क्रॉस में है? ये भी दूसरा बेहतर है। अच्छा, हाँ जी। तो इसके अंदर कैसे ये पता लग रहा है भाई ये साहिवाल क्रॉस है? शाहीवाल एक तो देखो जी इसका जो हेड है, और दूसरा अपना झालर देख सकते हो आप। झालर जो उनको छाई हुई है? हाँ जी। और एक तो नीचे इसके ये देखो, ये जो अपना, अच्छा, ये जो तुन्नी हाँ जी। आती है ये हाँ जी, इसमें ये लटकी हुई है। साहिवाल और जो की पीछे इसकी। की जो शेप है वो चौड़ी और थोड़ी सी ढली हुई, हल्की सी, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और पूंछ मोटी होनी चाहिए। और अच्छा। हाँ जी। और आर्डर की क्वालिटी थोड़ी लंबी होती है और आंचल मोटी होती है। अच्छा अच्छा, हाँ जी। और हैवी, थोड़ा वेट में हैवी रहती है। ठीक। हाँ जी। ये भी पहली बार की है? नहीं, ये दूसरी बार है जी। दूसरी बार भी आने वाली है? दूसरी बार मैंने। इसके मिल्किंग कैपेसिटी कितनी होनी चाहिए? मिल्किंग कैपेसिटी तो अपना
35 की बता रहे हैं जो मुझसे लिए, पर हम 30 के रिकॉर्डिंग मान के 30 के लगभग मानते हैं इसको। हाँ जी, क्योंकि शाइवल ब्रीड है, क्रॉस ब्रीड है। हाँ। तो 30 की कैपेसिटी के लिए बहुत अच्छी है ये। बाकी इसके दूध की फैट वगैरह भी फैट कुछ भी अच्छी है और बीमारी नहीं होती, बीमार नहीं होती और फैट भी इसके फैट अंदर भी ज़्यादा बहुत होती अच्छी है। हाँ जी। ठीक है। और एक जो ये जो HF दिख रही है जी, ये किसी पोजीशन है ये इसकी? तीसरे बेहतर की है जी। अच्छा। हाँ जी, दूसरे बेहतर में भी इसने अपना समझो बस रोके रोके रोके। ये अपना 40 से प्लस रहेगी जी दूध पे। ये 40 के ऊपर रहनी चाहिए। ब्याई हुई है, बहने वाली है ये? अभी प्रेग्नेंट है जी। अच्छा, अभी टाइम लेती है? अभी 20 दिन बाकी है इसको। 20 दिन बाकी हैं। हाँ जी। अच्छा। और पूरी हाइट बॉडी की स्ट्रक्चर में लंबी है। हाँ। हाँ जी। तो ये जो है, अब ये सारी आपने कितनी गाय देनी है जी? 8 है 10 है? उनकी 7 गाय हैं जी। 7 गाय हैं। एक और हाँ जी। अच्छा। तो इसके अंदर जो है, ये क्या रेट इनको पड़ा है जी जिन्होंने खरीदी है ये? इनको टोटल एवरेज 70 की पड़ी है जी इधर की खरीदी। 70 की रेट में यहाँ हाँ, से ये 70 सारे खर्चे डाल के हाँ जी, 70,000 की। 70,000 की। और इसके अंदर जो है मिल्क एवरेज कितनी निकलेगी आपके हिसाब से? मिल्क एवरेज नियर अबाउट अपना 30 लीटर तो बड़े आराम से आएगा जी। 30 लीटर के लगभग आने की। हाँ जी। हाँ जी। तो ये किन्होंने खरीदी है जी आपसे? आओ जी। ये भाई साहब क्या नाम है आपका जी? गोविंद। गोविंद। कहाँ के रहने वाले हो आप? एटा। एटा। तो ये जो है गाय खरीदने आप आए हो, तो कितनी गाय खरीदी आपने? हमने 7 गाय खरीदी है। 7 गाय खरीदी है। तो जो लगभग 70,000 के अंदर यहाँ पड़ी है लुधियाना के अंदर जी आपको। हाँ। अब आपका एटा जाने का खर्चा अलग से लगेगा? हाँ, वो अलग है। अच्छा अच्छा। तो 30 हजार लगेगा जी गाड़ी का। 30,000 के लगभग लग रहा है वो 7 गाय के हाँ जी, अंदर। पूरा खर्चा, उसमें सारी चीज़ पूरे आ गई। खर्चे 30,000 में जाएगी जी। 32,000 में पूरी खर्ची गाड़ी जाएगी जी। ठीक है। हाँ जी। तो ये कितना टाइम से आप यहाँ से गाय ले जा रहे हो? फर्स्ट टाइम आए अभी तो। अभी फर्स्ट टाइम आए हो आप? ठीक है। तो ये आपने कोई मिल्क वगैरह निकाला भी है किसी का? नहीं, हमारे घर पे हैं नहीं, 4 इधर ये गाय को दूध आप चेक कर रहे हो कि नहीं? नहीं, इसका चेक किया है अभी। अच्छा, चेक किया है आप? अच्छा। मतलब चेक करके लिए सारा, आपको कोई ऐसी वो परेशानी वाली बात नहीं कि आपने कोई चेक दिक्कत ना नहीं, किया मुझे हो? आज 4 दिन हो गए लाए। अच्छा, आप कितने दिन से यहाँ रुके हो? आज 4-5 दिन हो गए मुझे। 4-5 दिन हुए। तो रुकने का कहाँ पे था ठिकाना आपका? नहीं, इनके घर पे ही रुके। अच्छा, इनके घर पे ही इन्होंने गेस्ट हाउस इनका हाँ। अपना ही है जिसके हाँ अंदर जी। आप रुके हो? अच्छा। तो नाइट को यहीं से खाना पीना वगैरह सब इनकी तरफ से ही रहा है यहीं से, आपको? हाँ, नाइट में डे में। अच्छा अच्छा। तो आप मतलब बिल्कुल सेटिस्फाई हो यहाँ से गाय खरीदने के बाद में? आपको कोई ऐसा नहीं लग रहा है भाई मेरे साथ कोई परेशानी हुई है? नहीं नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। कोई घर दिक्कत जैसा नहीं लग रहा है, है। बस वो ठीक है। हाँ, तो भाई साहब आप जो है ओबराय डेयरी पे आके रुके थे, तो आपको यही जगह आराम के लिए मिली थी? बिल्कुल जी, एकदम मतलब बहुत अच्छी व्यवस्था मिली। हाँ जी, हाँ जी। यहाँ मतलब बताने का कोई जरूरत नहीं है, ऐसा माहौल है जैसे मतलब घर से भी अच्छा है। मतलब घर से भी अच्छा माहौल मिला है आपको? बिल्कुल, हाँ। कोई किसी किस्म का रिस्क कोई- वाली बात नहीं लगी आपको? कोई तरह की दिक्कत नहीं आई, एकदम रहने खाने की बहुत अच्छी व्यवस्था कर और रखी है जो इन्होंने। पेमेंट वगैरह भी कैश नहीं मांगते, जो भी बैंक ट्रांसफर होगा सौदा करने के बाद में ले लेंगे, कलेक्शन बिल्कुल। वगैरह सारा जो है? बिल्कुल बिल्कुल, इनके पेमेंट वाला भी कोई लफड़ा वफड़ा नहीं है। अच्छा अच्छा। तो आपका एक बार तो नाम बताओ जी, क्या है? मेरा नाम राहुल चंद है। मैं जोधपुर के पास नौसर गांव से आया हूँ हाँ जी, हाँ जी। और रात को आ गया था, यहाँ रुका हूँ इनके पास। आया था मन में कुछ ऐसा ही सस्पेंस था, लेकिन आने के बाद यहाँ पूरी तसल्ली हो गई, यहाँ कोई तरह की दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब आप इनका काम का जैसा इनका नाम है वैसा ही इनका काम है, और यहाँ कोई किसान आए रहें और ख़रीदे तो तसल्ली से खरीदे मतलब। अच्छा अच्छा, अब आप गाय खरीद के कलेक्शन के लिए जा रहे हैं? बिल्कुल जी। हाँ भाई साहब, आपका बताना जी, क्या परिचय है? मेरा नाम है गोविंद, यूपी से, हाँ जी। एटा जिला।
एटा जिला से। तो आपकी तो गाय इकट्ठी हो गई हैं? हाँ हमारी तो हो गई है 7 गाय आपने आज 7 गाय। खरीदी है। जी। ठीक है। तो जो है नाइट की फैसिलिटी यहाँ कैसी रही थी? नहीं यहाँ बढ़िया है, घर जैसा है। अच्छा नाइट अच्छा। में भी कोई दिक्कत सब रजाई कंबल वगैरह आपको हाँ। मिल गए थे? ठंड की कोई परेशानी नहीं हुई पंजाब नहीं की? नहीं कोई दिक्कत नहीं रहने की, अच्छा। रजाई कंबल सब मिले। अच्छा अच्छा। ठीक है साहब, धन्यवाद इस जानकारी के लिए आपका। धन्यवाद जी। अगले बेहतर तो बहुत माही भाई हाँ चलो बंद हो।